पहली बार तो ये टीवी सीरियल वाले चोचले मेरे को समझ में नहीं आते। यहाँ पर अजीब अजीब प्रजाति की जनजाति पाए जाते हैं। सॉरी इंसान पाए जाते हैं। यहाँ पर आप एक आई लव यू और किस ना देने से कब बुढ़ा हो जाए पता नहीं चलता। तो चलिए देखते हैं इनके कारनामे। जाने से पहले हेलो हाउ आर यू आई लव यू छोड़ो, गुड नाइट बोलने में सोचना पड़ रहा है सर। यूजलेस, कैसे पूरी बुढ़े आदमी के पल्ले मांगे सोना जी। आए बुढ़ा, किस कदर इंसानियत गिर चुकी है भाई। जवान लंडा बुढ़ा लग रहा है।